अस्सलाम वालेकुम। आज हम कर रहे हैं इसकी फ्लोरिंग। तो इसका असल में ये जो बेस फ्लोर है ना, ये बड़ा ही नाजुक है और ये ज़्यादा वज़न नहीं उठा सकेगा इस तरह, अगर इसको ऐसे ही इस्तेमाल किया तो इसलिए मुझे और कुछ आइडिया नहीं है। तो मैंने इसको ना इसके बॉटम में ना ये कुछ पट्टियाँ काट के ना पीवीसी पाइप की, तो वो लगा रहा हूँ ताकि इसका जो है ना वो थोड़ा मज़बूत हो जाए और इसको थोड़ी सी मजबूती मिले इसके फ़र्श को। तो अदरवाइज़ ये वज़न नहीं उठा सकेगा। बहुत शुक्रिया मेरे चैनल पर आने के लिए। इसको सब्सक्राइब कर दें और एक वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें, क्योंकि लाइक बिल्कुल फ्री है और सब्सक्राइब भी फ्री है, लेकिन आप लाइक दे सकते हैं। तो आज की वीडियो में इसका फ्लोर जो कि बहुत ही अहम है वो थोड़ा मज़बूत कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को देखते हैं।
और बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो के साथ जुड़े रहने के लिए। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, इससे बहुत सपोर्ट मिलेगी और ये बिल्कुल फ्री है, इससे मुझे बहुत खुशी होगी। थैंक यू सो मच।